नमस्कार। मैं डॉक्टर ओ पी मिश्रा एक बार फिर आप सबसे मुखातिब हूँ। मैंने पहले भी आप सबसे कहा था कि हर खांसी जुकाम और बुखार को लेकर ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि इस समय सीजन चेंज हो रहा है। अब देखिए, कल ही हल्की सी बरसात हो गई, टेम्परेचर अप डाउन हो रहा है। तो इसमें जब सीजन चेंज होता है तो उन लोगों को ज़्यादा परेशानी होती है जिनका इम्यून सिस्टम, रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो, वे वायरल फीवर की चपेट में आ सकते हैं। देखिए, यदि आपको सूखी खांसी, छींके आते हैं तो इसका कारण एयर पोल्यूशन हो सकता है, यानी कि वायु प्रदूषण। अगर आपको खांसी और उसके साथ बलगम है, छींके आ रही, नाक बह रही, तो ये साधारण जुकाम की श्रेणी में आता है। इसके अलावा यदि आपको खांसी के साथ बलगम, छींके के साथ बहती हुई नाक, शरीर दर्द, कमजोरी तथा हल्का बुखार है तो ये सीजनल फ्लू हो सकता है, जो 5 से 7 दिन में ठीक हो जाता है। बहुत ज़्यादा इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं। जब भी कभी मौसम बदलता है तो इस तरह की बातें सुनने में, समझने में और सामने आती हैं। इसमें आप गर्म पानी का सेवन करें, गर्म चीज़ें, गर्म पदार्थ इस्तेमाल करें, चाय, कॉफ़ी, सूप पिए, इसमें ठीक रहता है। इसको आप वायरल फ्लू भी कह सकते हैं। उसमें भी सिंपल से आपको पैरासिटामॉल खाना है। इन तीनों बातों के अलावा, और यदि रही बात इसकी कोई जांच की, तो अभी फिलहाल ऐसी किसी जांच की संभावना नजर नहीं आती। इन तीनों घटनाओं में, इन तीनों संदर्भों में कोई जांच की आवश्यकता मुझे नहीं लगती। अब हम आते हैं अंतिम पड़ाव पर, जिसके लिए कि हर आदमी परेशान है और जांचों के लिए भागा जा रहा। तो उसमें भी आपको भागने की जरूरत नहीं है। हाँ, अगर आपको सूखी खांसी आती है, छींके आ रही हैं, पूरे शरीर में दर्द है, बुखार का टेम्परेचर 103, 104 से ऊपर जा रहा है, थ्रोट इन्फेक्शन है, यानी कि गले में दर्द है, और खराश भी है, इसके साथ अत्यधिक कमजोरी, बहुत वीकनेस लग रही है, साथ ही चलने में सांस फूल रही, बैठने में सांस फूल रही, तो फिर ये इसकी जांच कराई जाना आवश्यक है, क्योंकि ये कोरोना वायरस भी हो सकता है। मैं नहीं कह रहा हूँ कि है, लेकिन फिर भी हो सकता है। ऐसे मरीजों के लिए सरकारी अस्पतालों में तमाम व्यवस्थाएं हैं। अभी तो सरकार ने प्राइवेट सेक्टर के अस्पतालों में भी व्यवस्था की, जहाँ आप जांच करा सकते हैं। इस वैश्विक महामारी से निपटने के लिए तमाम डॉक्टर और पैरामेडिकल स्टाफ फ्रंट लाइन पर तैयार खड़े हैं, सेवा कर रहे हैं, सेवा भाव के साथ सेवा कर रहे हैं, 24-24 घंटे काम कर रहे हैं। लेकिन फ्रंट लाइन तभी अच्छे से काम करती है जब बैकअप के लिए लोग पीछे खड़े हों। मैंने सरकार से, इंडियन रूरल मेडिकल सोसाइटी की चेयरमैन की हैसियत से अनुरोध किया था, लिखित में दिया था केंद्र सरकार को, राज्य सरकारों को, कि यदि आप बैकअप के लिए चाहते हैं तो इंडियन रूरल मेडिकल सोसाइटी के तमाम सदस्य बैकअप के लिए तैयार हैं। आप जब भी आदेश देंगे, आपके एक आदेश पर सारे लोग जुड़ने के लिए तैयार हो जाएंगे। सरकार ने हमारे अनुरोध को काफ़ी गंभीरता से लिए और उसके सकारात्मक नतीजे भी आए आज ही। अंत में मैं यही कहूँगा कि सरकार के निर्देशों का पालन करें, लॉकडाउन की गंभीरता को समझें, मजाक मत बनाएं, पिकनिक मनाने मत निकलें, गंजिंग करने मत निकलें। गंजिंग शब्द मैंने इसलिए इस्तेमाल किया कि मैं लखनऊ रहता हूँ और यहाँ गंजिंग बहुत होती है, तो इसकी गंभीरता समझें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें और दूसरों को भी सुरक्षित रखने के लिए काम करें। उनको घर के अंदर रहने दें, घर की लक्ष्मण रेखा को कतई पार न करें, यही समय की मांग है। रही बात सेवा भाव की, यदि आप सेवा भाव करना चाहते हैं तो सरकार ने भी दरवाजे खोल रखे हैं, तमाम संस्थाएं लगी हैं, आप भी लगी, उन लोगों के लिए कुछ करिए, लेकिन स्वयं को सुरक्षित रखते हुए दूसरों की भी सुरक्षा बनाए रखिए। सोशल डिस्टेंसिंग की बात की गई, उस पर ध्यान रखिए। अंत में मैं एक बात और कहना चाहता हूँ, वी विल बी इन द मैक्सिमम स्टेज ऑफ इन्फेक्शन फ्रॉम मार्च 27, यानी कि कल, टू अप्रैल अर्थ वी मस्ट टेक केयर ऑफ आवरसेल्व्स and will be at the peak of the virus is 2 weeks. So take care, be aware, stay home
and don't avoid social distancing. Okay, thank you very much.